में गया था, नीचे बढ़ा दिया, खाना वाना ऐसा नहीं खिलाया। अरे बैठने को बोला था, आपके घर में आएंगे क्या करोगे? डंडे से कहता मारूंगा। अरे खाना कौन बनाएगा? मुझे कहता बना तो देखो। झगड़े में डंडी लगाई, जाम की देव पगला कर दिया ससुराल वालों ने। अरे घर से निकाल दिया राजबंदर को। अरे माँ बाप के घर में वो चौदह बच्चों की जरा जंपे लगाता राजबंदर ऐसे। बच्चों को बेटा सलाम करो दोनों हाथों से ऐसे। तो राजबंदर भी सलाम करता, श्री मारे बाबू तुम्हारे बच्चे होंगे और तुम्हारे खाने के लिए। राजबंदर अपना डब्बा उठाओ और बच्चों के बाद श्री मारे हम बाबू के बच्चे बनने हैं। अल्लाह आपके प्यारे बच्चों की ख्याल करे, अल्लाह पाक सबकी ख्याल। राजबंदर अभी आगे की तरफ पहले वहाँ भी दे देता हूँ। भी हम आगे बाबू करने बाद जब हम रोज नाटक को नीचे भागा ना भागा आपके मिलने की जा रहे डाल दे 500 रुपये दे दें। उधर होगा ना 5,000 देता। मेहरबानी बेला उसके गला बात डालो, आपने नहीं डाले।